सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द माई यूट्यूब चैनल। सो दोस्तों, आज की बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। तो मैं फ्लिपकार्ट से मंगा लेता हूँ इन लोगों के लिए सप्लीमेंट। तो दोस्तों, ये सप्लीमेंट ऐसी चीज़ है दोस्तों कि अगर आप इन्हें डेली दोगे तो इनके जो ब्रीडिंग टाइम की सीज़न है दोस्तों वो भी बहुत अच्छा चलेगा। इंक्रीजिंग भी होंगे अंडों की और बच्चे भी काफ़ी हेल्दी और अच्छे ग्रोथ से निकलेंगे। और दोस्तों काफ़ी मतलब हेल्पफुल है इन लोगों के लिए। अगर आपको भी ये चाहिए तो मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगवाया 272 रुपये का। मैंने लिंक दिया है, आप वहाँ जा कर के इसे परचेस कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जब तक के लिए बाय। दोस्तों, बाकी की इन्फॉर्मेशन मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है सिरप के बारे में, आप वहाँ पर भी जा कर के अच्छे डिटेल से समझ सकते हैं।